Over, time over. Honorable member, now question hour starts. Honorable members, as I have said earlier, we'll be missing the lunch hour. People can go and have lunch and come back. We'll be taking up that Biswas Vivad, the bill, and then parties who have decided their speakers, they can alert their speakers. And once that is completed, we will take up the private members' bill. That's broad, this thing. So question hour 211. Mantriji. Sir, while I thank the Honorable Minister for starting the first mega food park in Rajasthan, I would like to know from the Honorable Minister, what was the capacity and message? How many units have started functioning? What is the employment created? And what is the capacity utilization? So, Mega Food Park is a scheme wherein 50 acres of land, common facilities are created. So people can come and plug and play. And then ideally, a 50-acre Mega Food Park has space for 30 to 40 units to come up over there. So the Green Tech Mega Food Park at the moment has 5 units which have come up, out of which 2 are already operational. And all of these together have many facilities like a cold storage, a warehouse. It has sheds in it as well. And a total project cost of 119 crores is what the total project cost is. And along with this central processing center, it has primary processing centers which are at the farm gate level. It's like a hub and spoke. So these spokes feed the central processing center. So the primary processing centers, there's one at Roopgarh, which is the central one. And then there are 4 primary processing centers also, which feed the central processing center, which has silos, deep freeze, IQF, pack houses, dry warehouse, a quality testing lab, etc. All these facilities. So out of the 5 units, 2 are already operational, and these parks slowly get filled up as they get populated. Thank you. Second supplement. I'd like to congratulate the Minister for India becoming the second largest fruit producer in the world. I would like to know exactly, the Northeast has such immense possibilities. What exactly has the Ministry done to promote food processing in the Northeastern states of India? Yes, please. Sir, we give a lot of emphasis to our Northeast and our hilly areas. And as we know that Northeast is also, we can call it the organic basket of India, because many of these areas are naturally organic. Sikkim is our first organic state. This government is focusing on creating awareness of the benefits of organic food and to promote it in a big way also. So as far as Northeast is concerned, we have sanctioned about 43 projects in the Northeast. I can give you the breakup if you want. Arunachal Pradesh, there are 3. Assam, there are 16. Manipur, there are 5, Meghalaya 1, Mizoram 4, Nagaland 7, Sikkim 3, Tripura 4. So total of 43 projects, and the advantage to the Northeast is that we give an additional amount of grant. If we give 50% to the general category is the grant amount, it's 75%. So an advantage to the, if you do it in the Northeast. Plus we also give an extra amount of time for implementation of the project, because it's a difficult area to do work over there. Thank you. So through all these schemes of ours, we have a special quota which is there for the Northeast and for the SC and the ST categories. Thank you. Mr. Amar Patnaik. So, to you, sir, I would like to raise this point that only the schemes have been mentioned, sir, but what is the outcome, what is the performance has not really been indicated. My question is, what has been the private sector investment in these areas in different states, either fully or in the PPP model, particularly, let's say, in the cold storages or in the mega parks, in the capital invest subsidy scheme for construction of horticulture produce storages? What has been the private sector investment? I'd be happy to give you a comparison or whatever the figures that you would like of exactly what the investment is. The prime scheme of the Ministry of Food Processing Industry is the Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana, for which we have got 6,000 crores of grant, which will leverage almost 31,000 crores of private investment and create a capacity of 334 million metric tons of agro-produce to be preserved and processed, the value of which will be approximately 1 lakh crores. So since you've asked about private and public investment, I'd like to tell you that the ministry itself does not put up any projects. We provide an incentive
two people who are wanting to put up. These may be private or it may be government of the state governments also, but I would say 90% of our projects are all by private people. So each of these investments which have been grounded in our 800 odd projects are all basically 90%, 95% private projects. Thank you. Mr. Ashok Bajpai, please. No, please, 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 please. Mr. Ashok, please, please, Minister. Mr. Ashok Bajpai. उपसभापति जी, आपके माध्यम से माननीय मंत्री जी से जानना चाहूँगा, उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा राज्य है और एग्री बेस इकोनॉमी है उत्तर प्रदेश की। मान्यवर, वहाँ पर जो एग्रीकल्चर फूड जो प्रोडक्शन है उसके वैल्यू एडिशन के लिए जो माननीय मंत्री जी ने उपाय बताए हैं कोल्ड चेन के और क्रिएशन ऑफ बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेजेस और उसके अलावा एक्सपेंशन ऑफ फूड प्रोसेसिंग एंड प्रिजर्वेशन कैपेसिटीज, फूड सेफ्टी एंड क्वालिटी एश्योरेंस इंफ्रास्ट्रक्चर, क्या इस दिशा में उत्तर प्रदेश में अब तक कितना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुआ है, कितनी कोल्ड चेन बनी है और वैल्यू एडिशन की दिशा में उत्तर प्रदेश में कितना काम हुआ है? माननीय मंत्री, थोड़ा उत्तर प्रदेश के बारे में विस्तार से बताएं। ये बिल्कुल सही बोला है कि उत्तर प्रदेश में रॉ मटेरियल भी बहुत है। हमारा देश जो आज दुनिया का सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है दूध के उत्पादन में, वी आर द सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर्स ऑफ फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, सीरियल्स, मरीन। सो रॉ मटेरियल बेस जो हमारे देश का दुनिया में सबसे वन ऑफ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर्स हैं, उसमें उत्तर प्रदेश का बहुत बड़ी भूमिका भी है। और इसीलिए उत्तर प्रदेश में हमने 60 प्रोजेक्ट्स सैंक्शन किए हैं, जिसमें से इसमें से 21 प्रोजेक्ट कोल्ड चेन के हैं और मिनी फूड पार्क जो होते हैं 10 एकड़ वाले वो 4 हैं। हमने इन इस छोटे छोटे यूनिट्स जो लगाना चाहते हैं या मिनी फूड पार्क के अंदर या मेगा फूड पार्क के अंदर या स्टेट डेजिग्नेटेड पार्क्स के अंदर, सो 19 वो सैंक्शन किए हैं। बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज होता है, कोई किसान जो प्रोसेसिंग में जाना चाहता है तो उसके लिए 6 किए हैं, तो इसमें से फूड टेस्टिंग लैब्स भी किए हैं। सो लाइक आई सेड 60 किए हैं जिसमें से 24 ऑलरेडी ऑपरेशनल हो गए, बाकी अंडर इम्प्लीमेंटेशन है। मिस्टर राकेश सिंघा, लेट द क्वेश्चन एंड आंसर बी ब्रीफ प्लीज। उपसभापति महोदय, मेरा सवाल मंत्री जी से है। जिस प्रकार से फूड प्रोसेसिंग को और मेगा फूड पार्क देश के विभिन्न भाग में खोले जा रहे हैं, जनजातीय क्षेत्रों में, जिन जनजातीय क्षेत्रों में जनजातीय के द्वारा ट्रैवल के द्वारा प्रोडक्शन होता है और मैक्सिमम वे कृषि पर ही निर्भर करते हैं, ऐसे कोर जनजातीय एरिया में, कोर ट्राइबल एरिया में कैसे फूड प्रोसेसिंग का काम चल रहा है, क्या उनके वैल्यू एडिशन के लिए सरकार ने क्या किया है? तो हमारी सारी स्कीमें जो मंत्रालय की हैं, ये पूरे भारत के किसी भी कोने से कोई भी उधर अप्लाई कर सकते हैं। और मैं माननीय सांसद जी को ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि जैसे मैंने बोला कि SCs के लिए और STs के लिए खास अलग एक कोटा रखा है उनको प्रोत्साहन देने के लिए, और मैं सारे ही इधर बैठे सारे माननीय सांसद को मैं इनवाइट करूँगी कि आपके क्षेत्र में ऐसी कोई क्लस्टर है जहाँ पे रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी है, जहाँ पे प्रोसेसिंग से किसानों का जो भला हो सकता है, आप ज़रूर वहाँ से प्रमोटर्स ढूँढिए, उनको मेरे पास लाइए, अप्लाई कराइए। हमारा सारा सिस्टम बिल्कुल ऑनलाइन है। और जैसे मैंने बोला कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए और ये फॉरेस्ट एरिया के लिए, यहाँ पे उनको हमारी स्कीमों के बारे में पता लगना थोड़ा मुश्किल होता है जब तक स्टेट सरकार उनको बताती नहीं। हम कोशिश करते हैं कि वहाँ जाके पूरी स्कीमों का एडवर्टाइज़ करें, लेकिन पढ़ाई लिखाई अनपढ़ता थोड़ी ज़्यादा होने करके या उतनी नहीं होने करके उनको कैसे अप्लाई करना है, स्कीम क्या है, ये कम होता है। इसलिए मैं माननीय सांसद जी को बोलूँगी कि हर एक राज्य की सरकार और हर एक सांसद अपने इलाके में ऐसे लोगों को अप्लाई करने के लिए, कोई एंटरप्रेनर ढूंढने के लिए जे मदद करेंगे तो हमें बहुत फायदा होगा। तो कोई भी प्राइवेट प्लेयर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। क्वेश्चन 212 सर प्लीज, स्टेटमेंट इज लेड ऑन द टेबल ऑफ द हाउस। सप्लीमेंट मिस्टर प्रसाद तारा। ऑनरेबल मिनिस्टर ने आंसर दिया है नॉर्थ ईस्ट के बारे में, मैं पूछना चाहता हूँ संपदा और प्राइम मिनिस्टर किसान संपदा योजना जो है, निवेश बंधु जो है, इसमें कितना नॉर्थ ईस्ट में कितना इन्वेस्टमेंट का पॉलिसी लिया गया है, प्रपोजल आए हुए हैं और अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम के लिए सॉल्व करने के लिए क्या व्यवस्था मंत्री जी ने किया है, क्या अनएम्प्लॉयड जो अनएम्प्लॉयड यूथ्स है
ये फूड छोटा छोटा फूड प्रोसेसिंग यूनिट कर सके वहाँ पर नॉर्थ ईस्ट में। काइंडली मंत्री जी इसका जवाब दें। सभापति महोदय, नॉर्थ ईस्ट में 8 स्टेट हैं और 8 स्टेट में अभी तक हमारी मंत्रालय 43 प्रोजेक्ट सैंक्शन दिए हैं और 8 स्टेट में हम लोग अभी एक एक मेगा फूड पार्क बनाने के लिए अपना मंत्रालय तरफ से हम लोग कोशिश कर रहे हैं, जिसमें सिर्फ सिक्किम ऐसा स्टेट है जो छोटा स्टेट है होने के कारण से, क्योंकि एक मेगा फूड पार्क बनाने के लिए 50 एकड़ ज़मीन चाहिए, तो सिक्किम बहुत छोटा स्टेट होने के कारण से हम वहाँ मेगा फूड पार्क के लिए हम लोग कर नहीं सके हैं। और 7 जो स्टेट है, हर एक स्टेट में अब हम लोग मेगा फूड पार्क करने वाले हैं। कुछ दिन पहले अरुणाचल प्रदेश में हम लोग बांडरडुआ में एक मेगा फूड पार्क के सैंक्शन दिए हैं, खूब जल्द हम उसका शिलान्यास करेंगे। मणिपुर में एक सैंक्शन दे दिया गया है, त्रिपुरा में कम्प्लीट हो गया है, आसाम में टिहू में कम्प्लीट हो गया है। इसी तरह 7 स्टेट में अभी हम लोग मेगा फूड पार्क करेंगे, सिर्फ सिक्किम स्टेट रह जाएंगे। और अनएम्प्लॉय के बारे में तासा जी ने कहा है, हमारी लक्ष्य है कि हम एक मेगा फूड पार्क बनाते हैं तो वहाँ जो लोग काम करते हैं तो वो उसी तरह से हम लोग अनएम्प्लॉय को हम लोग वहाँ रोज़गार देते हैं। और एक एक मेगा फूड पार्क में करीब 5,000 लोग उसमें रोज़गार मिलती है। और आसपास में जो किसान हैं वो किसान की जो उत्पादन जो साग सब्जी अनाज होती है वो डायरेक्ट मेगा फूड पार्क में लेके आती है। इसी तरह से हम लोग अनएम्प्लॉय के बारे में हम लोग चिंता कर रहे हैं और भारत के प्रधानमंत्री का कहना है कि 2022 तक किसान की आय भी दुगुना होना चाहिए, इसी लक्ष्य लेके हम काम कर रहे हैं। थैंक यू सर। मगेश पोडा। थैंक यू सर। सर, दिस इज रिगार्डिंग द वर्किंग ऑफ द मिनिस्ट्री। ए फूड पार्क वॉज made in Jharkhand few years back with crores of public money and it has been lying unused for several years. Now I want to know from the honorable minister that have they written it off or is there any plan to revive it or will there be any inquiry that how it has been allowed to go to this state of affairs, because sir, this is a tribal state and as the minister said that there is a priority for tribal estate. So this is very, very relevant because this was a noble project initiated by the government then. If the honorable member would be kind enough to tell me which mega food park they are talking about, because as far as I am concerned, out of the schemes of my ministry, it does not show that we have any sanctioned mega food park in the state of Jharkhand. In fact, it's a state where we've got probably a food testing lab and some cold chains. But as far as the food park is concerned, if you could give me more details about it, I will check up. Because later. In my ministry, everything is totally online. We monitor on an actual basis where through technology, pictures are uploaded. Every 3 months, I monitor it myself. So it's no question of any park which can, become dysfunctional because the monitoring of the ministry is in such a... Okay, so the Ranchi one, sir, this was a mega food park which was sanctioned not by me but before our government came into power, and with an unfortunate incident that the main promoter who was putting up that park, he committed suicide in Dubai, due to which, being the main promoter, the other promoters were not in a position to run it. So it has gone into NCLT and now the banks are doing the needful. Thank you. Question number 213. Minister. Uttar Sabha Patal par rakha. Please. Manni Sabhapati ji, main aapke madhyam se माननीय मंत्री जी से जानना चाहता हूँ कि क्या मत्स्य पालन को कृषि का दर्जा देंगे, और देंगे तो कब तक देंगे, और नहीं तो क्यों? क्या मत्स्य पालन को कृषि का दर्जा, कि ये प्रश्न नहीं, ये मूल प्रश्न का अंतर्गत नहीं है और ये नीतिगत निष्पत्ति होने के कारण इसका जवाब तो मैंने दे सकता।
सेकंड सप्लीमेंट। माननीय उपसभापति जी, मैंने ये मत्स्य पालन के बारे में पूछा है, मुझे बड़ा ताजुब है कि मंत्री जी ये कह रहे हैं कि इसे किसी का दर्जा दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा, ये सवाल से संबंधित नहीं है। मत्स्य पालन भी कृषि क्षेत्र के अंतर्गत आता है, अगर कृषि क्षेत्र के अंतर आता है तो मान्यवर ये केवल इन्होंने जवाब दिया है माननीय मंत्री जी ने समुद्र के बारे में। मैं माननीय मंत्री जी से मांग करूंगा कि क्या ये बताएंगे कि जो भारत में सबसे ज़्यादा नदियां भारत में हैं, सबसे ज़्यादा तालाब और झील भारत में हैं, तो क्या उसमें पट्टा देने के प्रावधान करेंगे, क्योंकि निषाद बिरादरी और माझी बिरादरी जो माननीय पशुपालन मंत्री जी के बिहार में भी बहुत होते हैं, उनको पट्टा दिया जा सके, नहीं औने पौने दाम पर पट्टा बढ़ा के दिया जाता है जिससे कि गरीब आदमी नहीं ले पाते। सभापति महोदय, माननीय सदस्य बड़े अनुभवी हैं, राजनीतिक जीवन में बड़ा लंबा अनुभव है। इनके मूल प्रश्न जो थे मैं उसे पढ़ना नहीं चाहता, लेकिन मैं पढ़ना पड़ रहा है। क्या यह सच है कि सरकार मत्स्य पालन को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय मत्स्य पालन नीति प्रारूप तैयार कर रही है, और यदि हाँ तो सरकार द्वारा आगामी वर्षों में सामुद्रिक मत्स्य पालन, जल कृषि, सामुद्रिक कृषि विकास हेतु कितनी राशि खर्च किए जाने हैं, यदि हाँ तत्संबंधी ब्यौरा क्या है। मैं इनका सम्मान करता हूँ, इन्होंने जो फार्मर हैं, फिशरी फार्मर, उनकी चिंता की है। मैं निवेदन करूंगा, ये राज्य का विषय है, और राज्य कई कई राज्यों ने अपने ढंग से इसका निर्णय लिया है कि वहाँ मछुआरे को सेटलमेंट किया जाए तालाब। और मैं फिर आपसे निवेदन करूंगा सभापति महोदय, कि माननीय सदस्य कहूंगा, अगर कोई स्पेसिफिक किसी राज्य का मामला है तो मैं उनके साथ मिलकर के उस राज्य से भी संपर्क करूंगा। मिस्टर ऑस्कर फर्नांडिस, प्लीज। दिस ईयर देयर इज अ सीवियर फैमिन, फिश फैमिन इन द स्टेट। वेदर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज टेकिंग एनी स्टेप्स टू हेल्प द फिशरमैन इन दिस रिगार्ड। मिस्टर, माननीय सदस्य, मैं फिर वही कहूंगा, कर्नाटक के मछुआरों के लिए, देश के उन मछुआरों के लिए जो मैरीन फिशरी से जुड़े हैं, समय समय पर साइक्लोन आते हैं, प्रॉब्लम होते हैं, तो राज्य सरकार से मिलके हम उसका निदान करते रहे हैं, और आगे भी हम वादा करते हैं कि उनके साथ मिलके करते रहेंगे। हम नीतियां जरूर बना रहे हैं, एक फिशरी पॉलिसी जो पहले केवल मैरीन तक सीमित था, हम नेशनल फिशरी पॉलिसी बना रहे हैं जिसमें मैरीन भी होगा, इनलैंड भी होगा, क्योंकि भारत की जो स्थिति है उस स्थिति में अगर 8000 किलोमीटर हमारे पास समुद्री तट है, और आज मैं फख्र के साथ कह रहा हूँ कि 8% का ग्रोथ रेट है भारत फिशरी का, ये 8% ग्रोथ रेट, मैं ये नहीं कहता कि पहले कितना परसेंट था, 4.6 था, ये कंपेयर नहीं करता, लेकिन भारत सरकार ने ब्लू रेवोल्यूशन नीति प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2015 में लाने के बाद हम मछुआरों की भी चिंता कर रहे हैं, प्रोटेक्शन की भी चिंता कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी की भी चिंता कर रहे हैं, और आश्वस्त करता हूं अगर स्पेसिफिक कोई माननीय सदस्य का है तो हम निश्चित रूप से मिलकर के काम करेंगे। थैंक यू। मिस्टर विशंबर प्रसाद। उपसभापति महोदय, आपने हमें मत्स्यपालन में प्रश्न पूछने का मौका दिया, मैं आपको धन्यवाद करता हूँ। माननीय हमारे सदस्य रेवती रमन सिंह जी ने पूछा था, क्योंकि हम लोग उत्तर प्रदेश से आते हैं मानो,
उत्तर प्रदेश में जो नदियां हैं, झील, जलाशय हैं, वहां पर नीलामी की वजह से मत्स्य पालक जो है हताश होकर, निराश होकर के जो है पलायन कर रहा है, भुखमरी का शिकार हो गया है। आपने केवल समुद्री उसको दिया है। समुद्र में भी जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं वो नावें और मोटर बोट लगा देते हैं, और जो ट्रेडिशनल फिशरमैन हैं उनसे जो है तो फिशिंग कराते हैं। तो क्या कोई ऐसी अपनी राष्ट्रीय मछुआ नीति में ऐसा तैयार करेंगे जो ट्रेडिशनल फिशरमैन हैं उनको मोटर बोट, उनको नावें सब्सिडी देकर उनके जिससे मत्स्यपालन का विकास हो उनके लिए व्यवस्था हो सके? महोदय, आज की तारीख में माननीय सदस्य ने जिन विषय को रखा, मैरिन के विषय में भी रखा और इधर नदियों के और इनलैंड में भी रखा, ब्लू रेवोल्यूशन में हम ट्रेडिशनल जो फिशरमैन ट्रेडिशनल बोट है उसको मोटराइजेशन के लिए, और जो मोटराइजेशन है अब हम डीप सी वेसल पर भी उसमें नीतियां बना रहे हैं, और मछुआ समितियों को हम प्राथमिकता दे रहे हैं। अभी ट्रायल के रूप में तमिलनाडु में हमने इस काम को किया है, और आने वाले दिन में हम पूरे जो हमारा 8000 किलोमीटर है उसमें हर राज्य के साथ मिलकर के हम एक नीतियां बना रहे हैं जिसमें हमारे मछुआ भाइयों को अधिक से अधिक आमदनी हो सके। कारण है महोदय कि मछुआरों को कठिनाई होती है, नेविगेशन की व्यवस्था नहीं है, साइक्लोन आ जाता है तो हम उनके थ्रेट को भी देख रहे हैं। थैंक यू मिस्टर गोखल। सर, प्रधानमंत्री जी ने अभी मछुआरों को किसान का भी एक दिया है कि किसान वो भी किसान है। सर, मैं ये कहता हूँ कि जब बारिश आती है, जब राष्ट्रीय आपदा होती है, बहुत बारिश होती है, तभी किसानों को अपनी फसल के लिए उसको क्लेम व्लेम दिया जाता है। सर, जब मछुआरे फिशिंग करने जाते हैं, एक फिशिंग बोट जब जाती है तभी 2-3 लाख रुपये का उसको डीजल, खाना पीना और सब कुछ लेकर उनको जाना पड़ता है। जब भी बंदरों से अनाउंसमेंट होता है कि भाई साइक्लोन आने वाला है, तभी सारी बोटें वापस आ जाती हैं। सर, तो जो फिशिंग बोटें जाती है तो उनका 10-15 दिन जाने आने का समय रहता है, तो खर्चा जितना भी होता है 2-3 लाख रुपये जो खर्चा होता है वो खर्चा उनको कहीं से मिलता नहीं है। मेरी माननीय प्रधानमंत्री जी से और माननीय मंत्री जी यहाँ बैठे हैं वो चिंतित है इस विषय के बारे में, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसके बारे में आपने क्या सोचा है। मैंने पहले ही कहा माननीय सदस्य मछुआरों के थ्रेट को भी चिंता कर रहे हैं, उनके होने वाले नुकसान की भी चिंता कर रहे हैं। हम अब जो मैरिन पॉलिसी, फिशरी पॉलिसी ला रहे हैं, न्यू पॉलिसी, उसमें इन सारे चीज़ों का हम ख्याल रखने वाले हैं, और साथ ही साथ एक अलग से रेगुलेशन की भी हम चिंता कर रहे हैं। और आपको विश्वास दिलाता हूं आपके सारे चिंता उसमें समाहित हों। थैंक यू। क्वेश्चन 214 सर विजय गोयल। मंत्री बोलेंगे। थैंक यू। या सर, ये अच्छी बात है, गन्ना मूल्य बकाया की राशि 23,232 करोड़ से 251 करोड़ रह गई और 14,538 करोड़ से 134 करोड़ हो गई। मैं बधाई देना चाहता हूँ सरकार को और मंत्री को, पर मंत्री जी ने ये नहीं बताया कितनी मिलें बंद पड़ी हैं देश भर में, और सुगर केन एक्ट के हिसाब से 14 दिन में पेमेंट मिलने की बात है, तो क्या उसके ऊपर अगर 14 दिन में पेमेंट नहीं मिल रही है तो क्या मंत्री जी ब्याज दिलवाएंगे जैसा कि एक्ट में प्रोविजन है? सर, पूरे देश में जो कार्यरत चीनी मिल है वो है 529, और जो टोटल चीनी मिल है वो है 747, और ये 529 जो है ये 18-19 में था, और 19-20 में जो है वो 446 कह कहते हैं कि 46 है। जहाँ तक उत्पादन का सवाल है वो उत्पादन लगातार बढ़ता गया, और हमारे सामने में संकट है कि जो मिल मालिक हैं वो कहते हैं कि हमारे पास में जो है
आमदनी नहीं होता है, इसलिए हम किसान को दे नहीं पाते हैं। उसके लिए हम बहुत सारे उपाय किए हैं, वो डिटेल में हम जाना नहीं चाहते हैं। पिछली बार जो है 18-19 में 331 लाख टन हुआ था और खपत 259 लाख टन था। उसके बाद फिर 273 लाख टन हुआ है 19-20 में और 260 लाख खपत हुआ है। कुल मिलाकर के जो है हमारे स्टॉक में जो है 108 लाख टन बचेगा। और इसमें हम ये भी कहना चाहते हैं कि ये जो चीनी मिलें हैं, इसमें सरकारी चीनी मिल 43 है, कोऑपरेटिव का 329 है और प्राइवेट जो है उन 375 है। दूसरा जो मामला है, जो इन्होंने कहा कि ये जो बकाया है, वो बकाया दो तरह का होता है, एक हम FRP तय करते हैं और दूसरा राज्य सरकार जो है अपना एक्स्ट्रा देती है। तो जो चार राज्य सरकारें हैं, पंजाब हैं, हरियाणा हैं, उत्तराखंड हैं, उत्तर प्रदेश हैं, तो जो हम FRP तय करते हैं उसके अलावे वो दाम तय करते हैं। तो उसको यदि देखेंगे तो कुल मिलाकर के जो 931 18-19 में 931 करोड़ था, उसमें से 383 करोड़ जो है वो उनका है, SAP का है, और उसी तरीके 217 में भी है। तो कुल मिलाकर के नगण्य बच गया है। जहां मान लेते हैं कि 18-19 में जो पिक पॉइंट था हमारा, उसमें मान लेते हैं कि 17-18 में जो है 23,233 करोड़ था। रिप्लाई भी ब्रीफ प्लीज। तो इसलिए जो है प्रश्न का जवाब जो है इतना ही है। मेरा स्पेसिफिक क्वेश्चन था कि भाई कितनी मिलें बंद हैं और ब्याज दिलवाओगे क्या, उसका आंसर नहीं दिया। मैं अब दूसरा प्रश्न करता हूं। मेरा सर दूसरा प्रश्न है कि कई देशों में बायोफ्यूल में हवाई जहाजों में भी निवेश कर रहे हैं बायोफ्यूल को, क्या बायोफ्यूल को सरकार एक्सपोर्ट करती है और क्या हम भी हवाई जहाज ऑपरेट करने में बायोफ्यूल को इस्तेमाल करेंगे? Yes. जहां तक मैंने जवाब पहले वाला क्वेश्चन दे दिया था, जो मैंने कहा था कि 747 मील है और यदि उसमें से कार्यरत 446 मील है। दूसरा मान लेते हैं कि जहां तक बायोफ्यूल का सवाल करते हैं, इथेनॉल का है, इथेनॉल का अभी तक 5% क्या कहते हैं कि पहले 2% होता था ब्लीडिंग, अब जो है उसको मिलावट जो है 5% किया गया है, अब उसको बढ़ा करके जो है हम लोगों ने 10% क्या कहते हैं करने का जो है हम लोगों ने काम किया है। और उसमें मान लेते हैं कि जो इन्होंने स्पेसिफिक क्या कहते हैं सवाल पूछा है, एरोप्लेन का जो है हवाई जहाज में है क्या है, उसका हम जवाब भेज देंगे। थैंक यू सर। प्रताप सिंह बजवा। बहुत बेहतरीन पूछा, मैं मुबारक देना चाहता हूँ। जवाब मंत्री साहब ने कोई क्लैरिटी नहीं दी, ना पहले की ना दूसरे की। मैं तीसरा सवाल इनको एक पूछना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के थ्रू फार्मर्स को, छोटे जिम्मेदारों को पैसे देती है एट वेरी लो इंटरेस्ट। सारे हिंदुस्तान में बड़े पैमाने पर ये घोटाला चल रहा है। ये शुगर मिलर्स जो है, ये छोटे किसानों से साइन कर जो पैसा जिम्मेदारों के लिए दिया जा रहा है ये खुद इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या आप इसकी CBI की या कोई सेंट्रल एजेंसी से इसका प्रोब कराएंगे जी? जो पैसा जिम्मेदारों को लो रेट ऑफ इंटरेस्ट में दिया जाना है वो शुगर मिलर्स से इस्तेमाल कर रहे हैं। काइंडली विल यू अश्योर दिस हाउस कि आप इसकी सेंट्रल एजेंसी से प्रोब कराएंगे शुगर मिलर्स का? Yes. हम सिर्फ FRP तय करते हैं। बहुत सी राज्य सरकारें हैं, जैसे मैंने कहा हरियाणा के संबंध में, पंजाब के संबंध में, वो एक्स्ट्रा पैसा भी देते हैं। और नियम जो इन्होंने कहा, गोयल साहब ने कहा कि 15 दिन के अंदर में उसका पेमेंट होना चाहिए और नहीं पेमेंट होता है तो उस पर सूद लगना चाहिए। तो जो मिल किसान का शोषण करता है नंबर एक, या पेमेंट नहीं करता है, राज्य सरकार को पूरा का पूरा अधिकार है कि उसके खिलाफ में कार्रवाई करे और जो भी कार्रवाई संभव है वो राज्य सरकार के जिम्मे है। थैंक यू सर। प्रभाकर कोरे प्लीज बजा जी। प्लीज सर प्रभाकर कोरे। उपसभापति जी, मेरा स्पेसिफिक क्वेश्चन है, जिन्होंने उनका उत्तर में माननीय मंत्री जी उत्तर में दिया है कि शुगर मिल सब सिक मिल हो रहे हैं,
इसलिए इथेनॉल बनाने का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का था वो सब मिल वाले को बनाने के लिए अभी उन्होंने फ्री लाइसेंस भी किया, प्रोसीजर कम किया, लेकिन जो कोऑपरेटिव शुगर मिल है देश में वो सब बैलेंस शीट लॉस में है। बैलेंस शीट को कौन सा भी शुगर मिल का प्रॉफिट में नहीं है, इसलिए फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बैंक्स कोई उनको मदद करने के लिए लोन देने के लिए तैयार नहीं। तो शुगर डेवलपमेंट फंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में इतना पड़ा है तो इथेनॉल बनाने के लिए सर इथेनॉल बनाने के लिए जो फैक्ट्री लगाना है उसको शुगर डेवलपमेंट फंड से 100% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मदद करेगा तो जो हमारा पेट्रोल इंपोर्ट करते हैं वो फॉरेन एक्सचेंज बच सकते हैं। सर हमारा हमने जो सप्लीमेंट्री में हमने जवाब दिया है उसके अलावे हमको नहीं लगता है कि कोई क्या कहते हैं कि सप्लीमेंट्री पूछने की आवश्यकता है, सब कुछ उसमें दिया है। लेकिन माननीय सदस्य नहीं पढ़ रहे हैं तो हम उसका कोई जवाब नहीं दे सकते हैं। हम इतना ही कहना मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि जो शुगर डेवलपमेंट फंड है वो 8,612 करोड़ रुपया टोटल है और उसमें से क्या कहते हैं कि अलग अलग क्या कहते हैं कि जो है वितरण जो किया गया है वो जो है अलग अलग परियोजना के अंतर्गत है। गन्ना विकास परियोजना के लिए 1,073 है, आधुनिकीकरण के लिए 3,349, बोगस बैगास आधारित के लिए 3,233, ये सारा का सारा वितरण किया गया है। और हमारे पास में माननीय सदस्य आते रहते हैं और मैं फिर कहना चाहता हूँ कि हमारा जो है कभी दरवाजा बंद नहीं रहता है। जब जो सदस्य आते हैं मैं सीधे जो सेक्रेटरी से सीधे मैं बात करता हूं और इनके सामने में ही समस्या का निदान करता हूं। लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि गन्ना का जो बकाया है, पहली बार धन्यवाद देना चाहिए सरकार को, कितनी राशि जो बकाया थी और उसमें से अब कुछ 100 करोड़ बचे हैं तो राज्य सरकार को भी हम धन्यवाद देते हैं, उन्होंने भी क्या कहते हैं कि काम किया है। Thank you, sir. In Tamil Nadu. Please. Sir, in Tamil Nadu, there are 4 sugar mills have been closed for last 3 years. Oh, okay. The farmers have not been paid nearly hundreds of crores and they have given the insolvency also. Whether the government is going to take action to repay the farmers' dues as early as possible. Sir Minister. बकाया के लिए क्या क्या कदम हमने उठाया है उसमें लिख दिया है, यदि आपको उससे भी ज्यादा कुछ सुझाव हो तो आप दीजिए, हम उसको जरूर करेंगे और यह बात आपको हम गारंटी देते हैं। किसान के लिए हम मिल मालिक के लिए चिंतित नहीं रहते हैं, हम मिल मालिक को सुविधा कुछ देते हैं तो इसलिए कि वो किसान के डायरेक्ट खाते में क्या कहते हैं कि जाए। जहाँ तक जो मिल बंद हैं उनके लिए केंद्र सरकार से ज़्यादा जो है स्टेट गवर्नमेंट से के साथ में जो है पहल कीजिए, आप हमको लिख करके दीजिए, हम तमिलनाडु सरकार को लिखेंगे। क्वेश्चन 215 Chairman, sir, well, country is reeling under a serious employment problem. Unemployment problem is worst in the past 45 years. Manrega is an oasis in the desert. I thought today the cabinet minister would come and answer one of the serious questions facing the rural unemployed people. Unfortunately, the cabinet minister is not here. He's busy in Bhopal toppling the government. Come on, stick to the question. But confine to the question, please. Trying to topple. No, confine to the question, sir. Please. Confine to the question, please. आपका question में भी आता हूँ. Please. अगर आपको question चाहे तो वो भी बोल सकता हूँ मैं. Sir, this rural development in this budget reduced to 1.2 lakh crore
for the year 2020 and 21, almost 1.22 lakhs in 2019 and 20, it was 22, and it has been reduced. So this is one of the major reasons. And for employment guarantee scheme, MGNREGA down by 9,500 crores, during the same period down by the 13% from the last year. So this is one of the major reasons. The people who registered their name have been denied the work. So workers have been penalized for administrative lapses. The ministry withhold the wage payments for the workers of the states that do not meet the administrative requirements within the stipulated time of period. Be brief in your question. It is a question, sir. It's only a question, please. Yes, whether the workers penalized. This is the question I'm asking the minister. Whether the workers penalized for the administrative lapses, the ministry withhold the wage payments for the workers of the state that do not meet the administrative requirements within the stipulated time period. Yes, thank you. Your reply, please. Mahoday, यह प्रश्न ही नहीं उठता कि वहाँ श्रमिकों को दंडित किया जाए. मैं महोदय आपके थोड़ा पीछे जाना चाहूँगी. 12, 13, 14 670 करोड़ यूपीए की गवर्नमेंट में ग्रामीण विकास मंत्रालय के माध्यम से मनरेगा में दिया गया था. हमारी सरकार में 18, 19, 20 में 796 करोड़ रुपया श्रम दिवस की जो बात की है सदस्य ने, इनमें भी वृद्धि हुई है. लगभग 11.43% बढ़ोतरी हुई है. बजट आवंटन में 98% बढ़ोतरी हुई है. महोदय, मैं आज महोदय जो प्रश्न का उत्तर है मैं उसको उत्तर दे रही हूँ. सरकार गिराने बनाने की बात नहीं कर रही हूँ. प्लीज महोदय, हमारी सरकार का एक वित्तीय वर्ष में कम से कम 100 दिनों की मजदूरी दी जाती है. जैसा उत्तर प्रश्न किया गया वैसा उत्तर भी देने के लिए मैं तैयार हूँ. महोदय, गत वर्ष में हमने काम किया है और एक नई योजना जिसके तहत हमारी सरकार कामगारों को देने जा रही है. महोदय, ये एक वैकल्पिक व्यवस्था है. जब स्टेट गवर्नमेंट में रोजगार नहीं मिलता है तब ये श्रम विभाग में से मनरेगा में आकर के काम करते हैं. महोदय, मैं सदस्य को आश्वस्त करना चाहती हूँ कि कैबिनेट मंत्री नहीं है. मैं जवाब दे रही हूँ. जितना उत्तर प्रश्न था उसका उत्तर मैं दे रही हूँ. लेकिन हम लोग इसके मनरेगा के तहत आंगनबाड़ी केंद्र 50%, तालाबों की खुदाई, पेयजल में हम लोग मनरेगा को बढ़ोतरी करके दे रहे हैं, कम नहीं दिया. Thank you. Second supplement. Vice Chairman, sir, I have not got the answer. Despite that, my second question is regarding the state of Karnataka, whether it is a fact that the grants towards the overdue advance released to Karnataka under MGNREGA in the year 2015-16 and 16-17 amount of 1,227 crores. But after the adjustment of these advance, an amount of 856 crore is still outstanding to be reimbursed by the Government of India. The states of new request to release 2,573 crores grants, including outstanding due advance of 2019-20. When will the government release these funds, sir? महोदय, विशेष कर्नाटक के लिए सामग्री का कर्नाटक में 616 करोड़ और कुल मिलाकर के बकाया 12,391 करोड़. महोदय, क्योंकि ये वित्तीय वर्ष चालू है, अगले हमारे वित्तीय बजट में आया हुआ है, उसको पूरा किया जाएगा. थैंक यू वेरी मच. मिस्टर प्रसन्न आचार्य, आई वुड लाइक टू नो फ्रॉम मैडम मिनिस्टर whether it is a fact that in some of the states the minimum wage rate fixed by the concerned state government is higher than the MGNREGA minimum wage rate, and that is one of the reason, out of many reasons,
why the rural workforce are not very keen about registering themselves under the scheme. If that is a fact, will the government consider to increase the Mandega wage rate at par with the concerned state government minimum wage rate so that more and more rural workforce will get interested? Minister. महोदय, मनरेगा एक वैकल्पिक व्यवस्था है. जब कामगार को रोजगार नहीं मिलता तो श्रम इसमें मनरेगा में करते हैं. जहाँ तक सवाल मनरेगा से भागने का है, मैं उत्तर देना चाहती हूँ. पंजीकरण हुआ है 1324, जिसमें परिवार हैं 573, काम मिला है 511. महोदय, यह एक वैकल्पिक व्यवस्था है. प्रदेशों की सरकारों के जब नहीं मिलता काम, तब मनरेगा में काम करते हैं. थैंक यू. मोतीलाल वोरा जी, क्वेश्चन वाज डिफरेंट. मोतीलाल वोरा जी. माननीय सभापति महोदय, आई कैन नॉट डिक्टेट. माननीय सभापति महोदय, मैं माननीय मंत्री जी से पूछना चाहता हूं कि फाइनेंशियल ईयर 2017-18 में जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया था 1323.81 और एम्प्लॉयमेंट डिमांडेड बाय द हाउस होल्ड 513.16, एम्प्लॉयमेंट ऑफर टू हाउस होल्ड 571.79, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइडेड हाउस होल्ड ओनली 515. In the same 2018-9, registration was 1,378.85, employment demanded 587, and it was given 526.7. In the year 2019-20, registration was 1,421, employment given 526. I would like to know from the minister whether the figure given by your ministry is correct, because the Manrega was started in the time of Congress regime, and every person who was needing employment was getting Manrega. But nowadays, for the last 6 or 7 months, I find that the payment of Manrega is not being made to many states. In my state of Chhattisgarh also, I can mention that the payment for the last 6 months in many districts have not been made. I would like to know from the honorable minister to explain all these things. And thirdly, only one thing. Unemployment allowance. How many states have been given the unemployment allowance? सभापति महोदय, माननीय वोरा साहब बहुत ही हमारे सीनियर मेंबर है, वडील है, मोटा भाई है, और उन्होंने पूछा कि हमारी कांग्रेस की रेजिम में जो हम मनरेगा से मदद कर रहे थे, इससे इस गवर्नमेंट में उसका रेट कम हो गया. माननीय सभापति महोदय, मैं आपके माध्यम से बहुत विनम्रता से 11-12, 12-13 और 13-14 उन सालों में जो श्रम दिन अर्जित हुए थे, वो 11-12 में थे 2,18,000, 12-13 में 230, 13-14 में 220, और रुपये खर्च हुए थे 29,205. सो 3 साल का कंक्लूडिंग खर्चा था 92,483 रुपया, 92,000 और इस 3 साल 17-18, 18-19 और 19-20 का खर्चा है भारत सरकार का 1,83,000 करोड़, मतलब दुगुना खर्च किया है. मिस्टर विल्सन, हाँ, आपने ज्ञान बढ़ा दिया. 200 days, taking into the economic slowdown, whenever leader Mr. M.K. Stalin toured Velur district, there were complaints
that the 100 days salary job salary was not given to them, and even the 100 days continuous jobs were not given to them. Therefore, what action have you taken against these persons who have not provided jobs or who have not paid payment on time? So therefore, as I said earlier, this 100 days, why don't you increase it to 200 days? With regard to the compensation, you have said that you will pay compensation. But compensation is not paid to workers in Tamil Nadu. What is the action you have taken against them? Put the question, no suggestions. Sabhapati Mahoday, ये सदस्य की चिंता वाजिब है कि जो काम नहीं दे सकते हैं तो उसको भत्ता मिलना चाहिए, और काम करने के बाद यदि पेमेंट नहीं मिलता है तो उसको कंपनसेशन मिलना चाहिए। ये प्रावधान है, यदि काम देने में विलंब होता है तो 30 दिन तक के काम के विलंब पर 25% का उनको जो वेजिज होता है वो उनको कंपनसेशन के रूप में देने का प्रावधान है, और यदि पेमेंट नहीं मिलता है तो उसको 0.5% के रेट से उसकी जो रकम बकाया रहती है उसका इंटरेस्ट वो सरकार को देना होता है। माननीय उपसभापति महोदय, मैं सदन की जानकारी के लिए बताना चाहता हूं कि ये दोनों जिम्मेवारी राज्य सरकार की है, वो देने का भी राज्य सरकार का जिम्मा होता है, तो वो राज्य सरकार के माध्यम से उनको मिले, उसके लिए हम राज्य सरकारों के साथ सतत परामर्श करते रहते हैं। थैंक यू। क्वेश्चन 216। 216। फर्स्ट सप्लीमेंट। लेट द क्वेश्चंस बी ब्रीफ। उपसभापति महोदय, मैंने प्रश्न पूछा था कि विगत 3 वर्षों में गौशालाओं में विभिन्न कारणों से मृत गायों का राजवार ब्यौरा क्या है, और ये पूछा था कि ज़्यादातर गायों की मौत देख रेख में लापरवाही, पर्याप्त चारा नहीं देना, बीमार गायों के इलाज में, ये प्रश्न हमने पूछा था, तो इन्होंने बता दिया कि राज्य सरकार का मामला है। मानवर, चूँकि हम लोग उत्तर प्रदेश को बिलोंग करते हैं और बुंदेलखंड के रहने वाले हैं, लाखों गायें जाड़े में खुले में जो है उनको बैरिकेडिंग कर दी गई, लाखों गायें मरी हैं उत्तर प्रदेश में, तो माननीय मंत्री से पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि जो गाय मर रही है गाय के आधार पे सरकार बनी इनकी, yes, गाय को लेकर के, तो थैंक यू, नो नो नो, वन क्वेश्चन ये पूछना चाहते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन मे बी द सेकंड वन, क्या राजवार जांच कराएंगे, जो गाय मरी है जांच कराएंगे कि किन कारणों से मरी है, गौहत्या लगेगी। प्रदेश सरकार से विवरण मांगा गया था, कहीं से कोई विवरण नहीं आया है, हमारे पास कोई ऐसा प्रावधान नहीं है कि हम रेगुलर बेस पे प्रदेश सरकार से पूछे। सुनिए अगर आप स्पेसिफिक कोई ये बताएंगे कि इस जनपद में इस गौशाला में मरी है तो एनिमल वेलफेयर बोर्ड के माध्यम से हम जांच करा सकते हैं, बजाय बशर्ते कि आप पर्टिकुलर जगह का बताएं, पूरे प्रदेश का जिक्र ना करें। अगर आपकी एक शिकायत है उसकी भी जांच होगी, दो है उसकी भी जांच होगी। थैंक यू। सेकंड सप्लीमेंट प्लीज। बुंदेलखंड में बांदा हमीरपुर, सेकंड सप्लीमेंट हम बता रहे हैं, वहां की जांच करा, सेकंड सप्लीमेंट है। प्लीज प्लीज मिनिस्टर प्लीज मानवर, हम पूछना चाहते हैं मंत्री जी से, केंद्र सरकार गौशालाओं, पशु आश्रय केंद्रों में बंद गायों के पर्याप्त चारे, भूसे और दवाओं की व्यवस्था हेतु कोई एडवाइजरी जारी करेंगे यहाँ से केंद्र सरकार से, जो मर रही गायें? ऐसे ही जारी हो चुकी है, लगातार एनिमल वेलफेयर बोर्ड के माध्यम से एडवाइजरी जारी हो जाती है। कुछ प्रदेश सरकार हैं जिनके अपने अपने प्रावधान है, केंद्र सरकार के द्वारा कोई प्रावधान इस तरह की मदद का नहीं है। मात्र एनिमल वेलफेयर बोर्ड पर हमारे पास बहुत थोड़ी सी राशि है, उसमें हम मदद नहीं कर सकते, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार है वो 30 रुपये प्रतिदिन गौशाला को देती है हर गाय के लिए, मध्य प्रदेश सरकार देती है, छत्तीसगढ़ सरकार देती है, महाराष्ट्र सरकार देती है 50 रुपये, अलग अलग प्रदेश सरकार के अपने अलग अलग नियम है, ये उन्हीं की जिम्मेदारी है, केंद्र से काम संभव नहीं है। समस्या है सबको पता है, मुझे भी पता है, बुंदेलखंड भी पश्चिम उत्तर प्रदेश में सभी सदस्य जानते हैं, लेकिन इसका समाधान प्रदेश स्तर से संभव है, केंद्र सरकार से ये संभव नहीं है, और जो प्रदेश सरकार कुछ कर रही है कुछ नहीं कर रही, लेकिन संभव उनके स्तर से ही। मनोज कुमार झा। थैंक यू ऑनरेबल वाइस चेयरमैन सर। माई क्वेश्चन टू ऑनरेबल मिनिस्टर सर इज पर्टिकुलरली टू बिहार, द स्टेटस ऑफ गौशालाज इन बिहार, और shouldn't you be contemplating to have an enabling legislation under PPP model to run gaushalas, taki ye ehsaas ho
कि गाय के लिए प्राइवेट और पब्लिक एक साथ है। कि बिहार का मुझे एग्जैक्ट नहीं पता क्या पॉलिसी है क्या नहीं, लेकिन गौशालाएं हमारे पास गौशाला की रजिस्टर्ड लिस्ट आती है कि किसने प्रदेश में किस प्रदेश में कितनी गौशाला है। पूरे देश में करीब 6,500 रजिस्टर्ड गौशाला है, करीब कुछ और एनिमल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है जो गौशाला चलाती है। अगर आप बिहार की स्पेसिफिक बात करेंगे तो बिहार में 87 गौशालाएं रजिस्टर्ड है मात्र हमारे पास, पूरे देश में 6,500 में से इस पर 87 बिहार में रजिस्टर्ड है। वो भी मर्जी है, सूची भेज देते हैं, मंगा लेते हैं, हम लेटर लिखते हैं, वहां से सूची आती है। उसके अंदर क्या व्यवस्था है क्या व्यवस्था, वो प्रदेश का ही विषय है। मिस्टर सुरेंद्र नगर। हाँ जी, सभापति जी, मैं आपके माध्यम से माननीय मंत्री जी ने जैसा स्वीकार किया है कि यह समस्या है, आपके माध्यम से माननीय मंत्री जी से पूछना चाहता हूं कि जो एनिमल वेलफेयर बोर्ड है उसका बजट कितना है और उन्होंने पशुओं के आश्रय, चारे, एम्बुलेंस और उपचार के लिए किस किस मद में कितनी मदद की है। अगर ये बजट कम है तो इसको बजट को बढ़ाने के लिए कोई सरकार विचार कर रही है डिपार्टमेंट? ये मेरे मित्र ने, भाई ने दुख तिरक पात रखा है। मात्र 4 करोड़ एनिमल वेलफेयर बोर्ड का बजट, अभी 4 करोड़ इस साल, तो अब आप समझ सकते हैं कि 4 करोड़ में हम कितनी एम्बुलेंस दे सकते हैं, कितनी गौशाला को मदद कर सकते हैं। माननीय गिरिराज जी ने इस पर पत्र लिखा है, हमारा लगातार प्रयास है कि एनिमल वेलफेयर बोर्ड का बजट बढ़े, क्योंकि इसी 4 करोड़ के अंतर्गत हमें सैलरी भी देनी है या और खर्च हैं बोर्ड के, वो भी चलाने हैं, और गौशाला और एम्बुलेंस को मदद भी करनी है। तो आप समझ सकते हैं शायद पिछले वर्ष 1 या 1.5 करोड़ रुपए के करीब ही पूरे यहाँ से मदद के रूप में जा पाया और खर्च से बचते हुए। हुसैन दलवाई। एक्सपोर्ट, बीफ एक्सपोर्ट बिल्कुल बंद किया गया है, उसके बावजूद भी बफेलो मीट, मीट गोट मीट और शिप मीट और बर्ड्स भी बड़े पैमाने पर एक्सपोर्ट हो रहे हैं, उस पर बंदी लाने का और कुछ सरकार विचार कर रहे हैं? जी नहीं, ऐसा कोई सरकार का विचार मेरे विचार से नहीं है कि बफलो मीट पे या किसी मीट पे हम एक्सपोर्ट पे पाबंदी लगाए। बफलो मीट भी एक्सपोर्ट हो रहा है, फिशरी भी, फिश भी काफ़ी बड़ी तादाद में, करीब 70,000 करोड़ का फिश का और बफलो मीट का एक्सपोर्ट है देश के से, और वो जारी रहेगा। ऐसी कोई सरकार की मंशा नहीं है कि इस पर बैन लगाया जाए। सर, Over 150 days of internet shutdown in the state of Jammu and Kashmir has led to many businesses and startups, especially in IT and e-commerce, to shut down or leave for better opportunities. Sir, young entrepreneurs there are getting discouraged from starting online businesses. Ask the question, sir, please. My question is, when will the government take actual steps and not tokenistic measures to address this serious crisis, because they have not even answered what I had given in the star question. Please. Sir, police, law and order is the state subject. States are responsible for prevention, detention and investigation of the crime. And they are responsible. No company has any raised the issues regarding compensation. Amazon, Flipkart, Snapdeal, Udaan, Urban Leader, Tata, Click, all these companies have never raised any issue. No assessment has been made regarding the loss. Second question. The order for internet shutdowns is rarely open to public oversight. So it has been reported that only secretary level officers can issue such orders, and in such downs, even DMs can also order, sir. So my question is, how has the government allowed internet shutdowns to be imposed so easily, especially when the repercussions are not just on an area but across the whole of India? Yes, sir, these orders are issued at the level of Government of India. The Home Secretary can issue the orders, and the state level Secretary Home can issue the orders, sir. Thank you. Question 218. Question is any supplement? So 219.
Sir, that is first supplement. 2 and 9. Yeah, the supplement. माननीय सभापति, उपसभापति जी, जनसामान्य की रेल यात्राएं बहुत कष्टप्रद और कठिन होती है, किंतु माननीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार और रेल मंत्रालय के प्रयासों के कारण से ये यात्रा को सरल बनाने का उपाय किया गया है। अंत्योदय रेलगाड़ियां चलाई गई है और लोगों के लिए 2000 सुविधायुक्त कोचों का भी प्रबंध किया गया है, इसलिए मैं अभिनंदन करता हूँ। मेरा प्रश्न है कि लंबी दूरी की यात्रा करने के लिए जब जन सामान्य मुश्किल में होता है तो उसके लिए लंबी दूरी की गाड़ियों के साथ सीटिंग कैपेसिटी वाले सीटिंग रिजर्वेशन के कोचेस लगना चाहिए, जिससे कि उनकी यात्रा को सरल सुविधाजनक बनाया जा सके, ऐसा मेरा क्वेश्चन है। गुड, सर अभी आदरणीय प्रधानमंत्री का सोच है सबका विकास और सबका विश्वास, इस देश में दी अंत्योदय दी लास्ट पर्सन ऑफ द सोसाइटी शुड गेट द बेनिफिट, द ड्यूटी ऑफ द गवर्नमेंट टू डिलीवर द सर्विसेज टू द लास्ट पर्सन ऑफ द सोसाइटी। ये ट्रेन में जाने वाले सब गरीब और युवा और ऐसे लोग जाने के सुविधा में सर, इसमें फैसिलिटीज ऑलरेडी इंक्लूडिंग, पहले खाली बेंचेस रहते थे उसके साथ कुशन रेक्स एडिशनल प्रोविजन ऑफ हैंड होल्ड्स डोर एरिया सो दैट सप्लीमेंट्स कुड आल्सो बी अकोमोडेटेड सर, सो ऑल दैट फैसिलिटीज एंड फर्दर इज आस्किंग फॉर द चेयर्स, उसके बारे में हम स्टडी करके द ऑनरेबल मेंबर्स को मैं बताता हूँ सर। थैंक यू। सेकंड सर, मैंने जनसामान्य के बारे में जो प्रश्न किया है, ऐसा ही जनता के प्रतिनिधियों को संसद सदस्य जब हो जाते हैं और एक्स एमपी जब हो जाता है तो एक्स एमपी के आरक्षण की सुविधा नहीं होती है और उसको यात्रा करने के लिए बहुत कठिनाई होती है, बिना आरक्षण की यात्रा करना संभव नहीं होता है। एक्स एमपी प्रायः वरिष्ठ नागरिक हो जाते हैं, ओल्ड एज के कारण से भी उनकी यात्रा कठिन होती है। मेरा माननीय मंत्री जी से आग्रह है कि उनकी यात्राओं को सुनिश्चित करने के लिए, रेल यात्राओं को सुनिश्चित बनाने के लिए सरकार क्या उपाय करेगी। Sir, I understand this problem of the honorable member, and most of the time when the trains are full, at that time they will not be getting, but iske bare mein our the necessary directions will be sent to the concerned railway authorities, jo bhi ex MPs and seniors, and the honorable member also 9 times MP and is most senior, and will take his suggestions and whatever the senior members they suggest, that will be directed to the concerned office. Mr. Shivputta Shukla. माननीय मंत्री जी ने अभी बताया कि रेलवे अधिकारियों को इसके लिए सजेस्ट किए गए हैं। पहले थी व्यवस्था, यह व्यवस्था पहले भूतपूर्व सांसदों को थी, लेकिन बाद में सरकारों ने उसे खत्म कर दिया। मैं माननीय मंत्री जी से यह जानना चाहता हूं कि वरिष्ठ नागरिक के रूप में भी उन्होंने स्वीकारा है, तो वरिष्ठ नागरिक थोड़ा अक्षम भी होता है, ऐसी स्थिति में क्या माननीय मंत्री जी यह करने का कष्ट करेंगे कि एक एक एसी फर्स्ट का जो पास होता है और उसके साथ एक सहयोगी एसी सेकंड में और उसके आरक्षण को पूरे करने की कृपया करेंगे। टाइम इज रनिंग आउट सर, अभी वरिष्ठ लोगों के लिए ऑटोमेटिकली दे विल बी गेटिंग द लोअर सीट्स एंड दैट फैसिलिटीज ऑलरेडी इन द रेलवेज, एज यू सजेस्टेड फॉर द एक्स एमपीज एंड अदर पीपल those who are traveling, that facility is already there. Still, उसमें आपको जो भी सुविधा चाहिए वो करने के लिए हम प्रयास करेंगे, और आने वालों दिनों में आपको ऐसा मालूम होगा वी नीड नॉट टू वेट फॉर द टिकट्स, और बहुत बहुत अच्छा सुझाव हम ला रहे हैं, खाली रिजर्वेशन के ऊपर ही हम नहीं जाना है, एंड वी आर मेकिंग लॉट ऑफ चेंजेस इन द ट्रेन्स, ऑन डिमांड यू मस्ट गेट द टिकट्स, दैट फैसिलिटी आल्सो इन कमिंग डेज वी आर डूइंग, सो उसके बारे में सोच के आपका सुझाव ले लेंगे। सर राकेश सिंह, मैं मंत्री जी से ये जानना चाहता हूँ कि जिन राज्यों में ट्रेन से यात्रा करने वालों की संख्या अधिक है तो रेलवे स्टेशन पर जो वेटिंग रूम्स हैं उनकी संख्या बढ़ाई जाएगी या नहीं, क्योंकि बड़ी संख्या में लोग वेटिंग रूम से बाहर प्रतीक्षा करते हैं, वेटिंग रूम में भीड़ रहती है, इस संदर्भ में सरकार क्या कदम उठा रही है। सर जब आदरणीय
प्रधानमंत्री इसके बारे में बोलने के बाद क्वेश्चन ओवर थैंक यू डायरेक्ट टैक्स विवाद